हेलो डियर माय फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से नोकिया 105 और 1134 मॉडल में इस तरीके का माइक आता है तो इसे कैसे रिमूव करेंगे। आपके पास कोई भी माइक हो आप आसानी से रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी आपके पास नोकिया का फ़ोन हो, इस तरीके से माइक आता है तो आप बिल्कुल आसानी से रिमूव कर सकते हैं। इसमें कोई दिक्कत और टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से रिमूव करना है। दोस्तों रिमूव करने के लिए हमारी इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और आपके पास ग्लू या पेस्ट है तो इसमें डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके पास इस तरीके से पेस्ट नहीं आता है तो ये वाला पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हार्ड वाला जो 10 से 15 रुपये में आसानी से मार्केट में आ जाते हैं। इस तरीके से आपको ऊपर में रख लेना है और कुछ भी इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। आपको इसके बाद पड़ेगा आयरन वायर की ज़रूरत, जिसे रांगा भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके से आपको रांगा या पेस्ट जो भी कहते हैं इसे आपको ले लेना है और आयरन में चिपका देना है। तो दोस्तों आपको एक चिमटा की ज़रूरत पड़ेगा। आपको चिमटा से माइक को पकड़ लेना है और आयरन की मदद से इसे रिमूव कर देना है। जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से फॉलो कीजिएगा तो आप आसानी से रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसी तरीके से आपको रिमूव करना है। डियर माय फ्रेंड, इस तरीके से अपने हल्के हाथों से चिमटे से हिलाना है और इस तरीके से आपका रिमूव हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं सक्सेसफुल रिमूव हो चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी हैवी क्वालिटी का ये माइक होता है। चाहे तो आप यही वाला इंस्टॉल कर सकते हैं या अलग से कोई भी वायर वाला आपके पास माइक है तो उसे इंस्टॉल भी कर सकते हैं। गाइस सबसे पहले आपको इसे साफ़ कर लेना है, या आपके पास थिनर है या आपके पास पेट्रोल है तो इसे साफ़ कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको दोस्तों इसे साफ़ कर लेना है इस तरीके से आयरन से। आप देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। इसी तरीके से आपको भी साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आपको पेट्रोल के माध्यम से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद दोस्तों आपको एक माइक ले लेना है। आपके पास इस तरीके का माइक आता है तो आप माइक ले सकते हैं। ये रहा हमारा माइक दोस्तों, ये वायर वाला है, नेगेटिव एंड पॉजिटिव लगे हुए हैं। इसी तरीके का माइक आपके पास है तो इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। गाइस इसे कैसे इंस्टॉल करना है मैं आपको बताऊंगा। इसमें माइनस प्लस कौन सा होता है आपको पता होगा दोस्तों, रेड वाला माइनस होता है और ब्लैक वाला प्लस होता है। सॉरी दोस्तों, रेड वाला प्लस होता है और ब्लैक वाला माइनस होता है। इसे कैसे इंस्टॉल करना है आप देख सकते हैं दोस्तों, ये बीच वाला जो पॉइंट दिख रहे हैं माइक का ये प्लस होता है और ब्लैक वाला जो बाहर में दिख रहे हैं वो माइनस होता है। दोस्तों इस तरीके से आपको लगाना है और पेस्ट कर देना है। आयरन के माध्यम से अच्छी तरीके से आपको पेस्ट करना है। इसी तरीके से आपको सोल्डरिंग कर लेना है और ब्लैक वाला को इस तरीके से साइड में चिपका देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं, इसी तरीके से आपको भी चिमटे के माध्यम से सटा लेना है इस तरीके से करीब में, और इसे आयरन से गर्म करके आपको ये फिक्स कर देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी बेहतरीन तरीके से ये फिक्स हो चुका है। ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक एंड कमेंट जरूर कर देना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।